क्या आपके भी आईफोन का ये हाल हो गया तो वीडियो को पूरा देखें। हमारे पास आया था आईफोन 14 प्रो कंडीशन आप देख सकते हैं। इसकी बैटरी गई थी फुल, बैटरी फुल की वजह से इसका था बैक पैनल डैमेज। इसके हम डालेंगे 100% जेन्युइन बैटरी और इसका करेंगे बैक पैनल। अंदर से फ़ोन की कंडीशन कुछ ऐसी थी, पूरा कांच ही कांच भरा पड़ा था फ़ोन में, जिसकी वजह से बैटरी फूल गई थी। तो हम डालेंगे इसमें 100% जेन्युइन बैटरी विद 6 मंथ वारंटी के साथ। बैटरी कैलिब्रेट करने पर यूज और जेन्युइन पार्ट का मैसेज शो करेगी। अब देख सकते हैं उसका बैक पैनल हमने दिया उतार और प्रॉपर क्लीनिंग के साथ इसका करेंगे हम बैक पैनल चेंज कर दिया बिल्कुल पेटी पैक फ़ोन को। आपको भी इस तरह का काम कराना है तो भाई फॉलो कर ले पेज को।